अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। वीडियो 5 लेसन नंबर 4 के अंदर खुशामदीद। आज की वीडियो के अंदर हम सीखेंगे कि ये जो छोटी फिंगर है जिसे हम पिंकी फिंगर कहते हैं, इसको हमने किस तरीके से इस्तेमाल करना है। स्टूडेंट्स, कीबोर्ड के ऊपर हाथ रखने का वही तरीका है कि सबसे छोटी उंगली जो पिंकी फिंगर है वो हमने ए के ऊपर रखनी है और इधर से हमने सेमी कॉलन के ऊपर दाएं तरफ वाली रखनी है। ठीक है, इसके बाद फिर ए एस डी एफ और ये पिंकी फिंगर सेमी कॉलन एल के और जे। तो इस आज के लेसन के अंदर हम पिंकी फिंगर का इस्तेमाल सीखेंगे। तो स्टूडेंट्स, जो बाकी उंगलियां हैं वो वैसे की वैसे ही हमारी उन बटनों के ऊपर रहेंगी और इसको जो है ना हमने इस्तेमाल करना सीखना है। तो इस लेसन के अंदर स्टूडेंट्स हमने जब इसको इस्तेमाल करना है तो आप बेशक बाकी उंगलियों को ऊपर उठा सकते हैं। ये देखें स्टूडेंट्स, ए और ये सेमी कॉलन। ठीक है, इसी तरीके से हम इन बटनों को प्रेस कर सकते हैं। लेकिन उंगलियों को उठाने की बजाय अगर आप इसको बटनों के ऊपर ही रखेंगे तो ये सबसे ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि जब हम बाकी बटनों को इस्तेमाल करेंगे, ऊपर वाली लाइन के अंदर जो बटन है और नीचे वाली लाइन के अंदर जो बटन है, तो उसके अंदर फिर हमें प्रॉब्लम पेश नहीं आएगी। तो आपने इसकी आदत बनानी है कि आपने जितने भी बटन हैं उसके ऊपर आपने हाथों को रखना है और उंगलियों को बटनों के ऊपर ही रखना है, इनको उठाना नहीं है। तो स्टूडेंट्स, इसके अंदर इस लेसन के अंदर जो ए और सेमी कॉलन की प्रैक्टिस है, इसमें बाज़ स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम पेश आती है कि वो इन बटन को अच्छे तरीके से दबा नहीं पाते, इनको प्रेस नहीं कर पाते। तो उसके लिए आप क्या करें स्टूडेंट्स, नोट पैड ओपन कर लें। तो उसको नोट पैड के अंदर आप इसकी ज़रा इन बटनों की लगा से प्रैक्टिस कर लें, या फिर टाइपिंग लेसन करने के बजाय आप इन बटनों को वैसे ही खाली प्रैक्टिस करें, इसकी ऐसे प्रेस करने की। तो इससे क्या होगा कि आपकी उंगलियां जो हैं वो रवा हो जाएंगी और आपके जो बटन है वो अच्छे तरीके से प्रेस होना शुरू हो जाएगा। अगर आप इन बटनों को प्रेस करते वक्त साथ कोई और बटन भी प्रेस हो रहा है, मिसाल के तौर पर जैसे एस है और ये एल का बटन है, अगर इन बटन को ये भी साथ प्रेस हो रहे हैं तो आप थोड़ा सा इनको उंगलियों को बाकी उंगलियों को थोड़ा सा ऊपर उठा लें और इस तरीके से आपने इनको टाइप कर लें। लेकिन कोशिश करें इनको टाइप करने के बाद वापस हाथ अपनी बटनों के ऊपर वापस होने चाहिए। तो अगर आप इस टेक्निक को इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह आप जो है अच्छे तरीके से इस बटन को इस्तेमाल कर पाएंगे। और इस लेसन के अंदर स्टूडेंट्स हम इन ए और सेमी कॉलन के अलावा जो है ये एस और एल, डी और के और एफ और जे, इन बटनों की भी साथ साथ प्रैक्टिस हो जाएगी, वो भी रिवाइज हो जाएंगे और आप इन चारों बटनों को, दोनों हाथों के चारों बटनों को अच्छे तरीके से इस्तेमाल करने के काबिल हो जाएंगे। आइए स्टूडेंट्स, हम इसको इस्तेमाल करना सीखते हैं। लेसन नंबर 4 हमने स्टार्ट किया। यहाँ से इसमें छोटी उंगली का इस्तेमाल आएगा, ए सेमी कॉलन स्पेस सेमी कॉलन ए स्पेस ए सेमी कॉलन स्पेस सेमी कॉलन ए स्पेस। तो पहली लाइन के अंदर 2 बार ए 2 बार सेमी कॉलन आ रहा है और अगली लाइन में देखिए सिंगल सिंगल इस्तेमाल हो रहा है, ए सेमी कॉलन स्पेस सेमी कॉलन ए स्पेस ए सेमी कॉलन स्पेस सेमी कॉलन स्पेस। इसके बाद देखें जो पीछे वाले लेसन हम कर चुके हैं उनको भी यहाँ पे रिवाइज़ किया गया है, तो इनकी भी आप साथ प्रैक्टिस करें। एफ जे डी के स्पेस एस एल ए सेमी कॉलन स्पेस सेमी कॉलन ए एल एस स्पेस के डी जे एफ स्पेस एफ जे डी के स्पेस एस एल ए के स्पेस सेमी कॉलन ए एल स्पेस के डी जे एफ। स्टूडेंट्स, इस लेसन के अंदर सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, मैं इसको ज़रा दोबारा रीट्राई करता हूँ कि इसके अंदर देखें कि पूरा रिदम है। पहले हमारी जो छोटी फिंगर है, जो मेन चीज़ हम सीख रहे हैं वो उसका इस्तेमाल आ रहा है, और इससे जो तीसरी लाइन के अंदर एफ जे डी के, यानी कि हमारी जो पहली जो रिंग जो इंडेक्स फिंगर है वो आ रही है, फिर उसके बाद दोनों साइडों की एफ और जे दोनों हाथों की। ठीक है, इसके बाद जो मिडिल फिंगर है डी और के दोनों हाथों की वो आ रही है। ठीक है, इसके बाद रिंग फिंगर है एस एल दोनों हाथों की, और ए सेमीकोलन सबसे जो छोटी फिंगर है, यानी कि बिल्कुल इंडेक्स फिंगर से लेकर इस तरफ को सारी टाइपिंग हो रही है। फिर साथ ही देखें छोटी उंगली से इंडेक्स फिंगर की तरफ जो है वो सारी की सारी टाइपिंग आ रही है, यानी कि पूरा रिदम है। राइट, तो इस रिदम को आपने समझना है और इससे आपका जो काम है वो आसान हो जाएगा। अब मैं इस लेसन को दोबारा करता हूँ स्टूडेंट्स। मैंने इसको यहाँ से स्टॉप करके लेसन को दोबारा स्टार्ट किया। देखें स्टूडेंट्स, अब मैं ज़रा स्पीड के साथ करूँगा।
तो ये देखें स्टूडेंट्स, आपकी जो स्पीड है ना, वो जो मैंने आपको टारगेट दिया अभी अपने 10 ही रखनी है, ठीक है। उसको जब अच्छी तरीके से प्रैक्टिस हो जाए तो आप उसको 15 तक ले जा सकते हैं, और इंशाल्लाह ताला आप भी वक्त के साथ साथ आपकी स्पीड भी जो बहुत अच्छी हो जाएगी। इस लेसन के अंदर अगर आपको प्रॉब्लम पेश आ रही है कि आपकी जो छोटी उंगली है वो आपसे टाइप नहीं हो रही, उसको आप इस्तेमाल करते हुए आपको परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, डबल डबल बटन प्रेस हो रहे हैं, तो उसके लिए मैं आपको एक टिप देने लगा हूँ। आपने क्या करना है, कीबोर्ड के ऊपर विंडो आर का बटन दबाना है। जैसे ही हम विंडो आर का बटन दबाएंगे तो ये एक बॉक्स हमारे सामने आ जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। ये रन का बॉक्स होता है। आपने इस रन बॉक्स के अंदर ये ऑलरेडी नोटपैड लिखा हुआ है, आपने लिख लेना है NOTEPAD, स्पेस के बगैर लिखना है। नोटपैड लिखने के बाद यहाँ से हम इसको ओके का बटन दबाएंगे। जैसे ही ओके करेंगे तो ये प्रोग्राम हमारे सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर आपने स्टूडेंट्स क्या करना है, इसका फ़ॉन्ट थोड़ा सा बढ़ा लेना है। फ़ॉन्ट में जाएं यहाँ से, तो यहाँ से 24, 26, 28, जितना भी आप 28 तकरीबन कर लें, चलें ओके करें इसको स्टूडेंट्स। अब यहाँ पर आपने क्या करना है, जो छोटी उंगली है हमारी उसके बटन को लिखना है, टाइप करना है, ठीक है। टाइपिंग ट्यूटर पे नहीं करेंगे बल्कि नोटपैड के ऊपर करेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। देखें स्टूडेंट्स, AA सेमीकोलन, AA सेमीकोलन, मैंने छोटी उंगलियों का इस्तेमाल यहाँ पे कर रहा हूँ, तो आपने भी इसी तरीके से इसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी है यहाँ पर। और आप देखेंगे कि आप जब आपकी उंगली रवां हो जाएगी तो आपकी टाइपिंग आसान हो जाएगी और काम करना भी आसान हो जाएगा। अब इसके अंदर देखें, हमने पहले 2 बार ए 2 बार सेमीकोलन लिखा है, अब हम 2 बार सेमीकोलन पहले लिखेंगे और ए बाद में। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स आपने इस लाइन को आपने 10-15 बार आपने करना है, तो इंशाल्लाह आपकी उंगली जो है रवां हो जाएगी। इसके साथ साथ आप पर एक और एक्सरसाइज कर सकते हैं जिसमें सिंगल इस्तेमाल कर सकते हैं। ए सेमीकोलन स्पेस, ए सेमीकोलन, ए सेमीकोलन, ए सेमीकोलन, ए सेमीकोलन। इसी तरीके से आप इसको रिवर्स कर लें, सेमीकोलन सेमीकोलन ए कर लें, तो सेमीकोलन ए। तो ये स्टूडेंट्स आप मेथड अपनाएं, तो इन दोनों लाइनों को आप 10 से 15 बार करें, इंशाल्लाह आपकी जो प्रैक्टिस है वो अच्छी हो जाएगी, उंगली चलना शुरू हो जाएगी, आपकी उंगली रवां हो जाएगी और आप आसानी के साथ इस लेसन के ऊपर जो है वो एक्सपर्ट हो जाएंगे और आपकी टाइपिंग स्पीड भी अच्छी हो जाएगी। स्टूडेंट्स, इस वीडियो के बारे में कमेंट ज़रूर दीजिएगा। आपने बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।